हेलो गाइस, आज हम इस्लामाबाद गए थे। वहाँ पर अहमद हम इधर। लेक भी देखी थी और हमने वहाँ पर थोड़ा एनिमल पैरेट के जू पास भी जाओ अहमद। देखा था। और हमने वहाँ पर एक पैरी था, वो बोलने वाले भी पैरी थे। हमने ना बोला, हमने कहा मिट्ठू चूरी खा गए। वो कहा हाँ। उसने हम ऐसी बातें करते रहे। फिर मैंने बोला अहमद को खाओगे? कहता हाँ। फिर ना हम ना लाहौर के जू में गए थे।